नमस्कार दोस्तों। मैं वैद्य सुनील कुमार गोस्वामी मंगलम आयुर्वेद में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। पिछले एपिसोड्स में कुछ मेरी आवाज़ को लेकर के कुछ शिकायत आई थी कि आवाज़ सुनाई नहीं देता है, कुछ वॉइस क्वालिटी ख़राब थी, तो मैंने उस पर अभी कुछ काम किया है। उम्मीद है आपको बेहतर लगेगा। और पिछली बार हमने खांसी के बारे में बात करी थी, तो उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आज मैं उसी कड़ी में, जब खांसी पुरानी हो जाती है 10-15-20 दिन पुरानी, तो काफ़ी परेशानी मरीज़ को होती है। उसी परेशानी को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ ऐसी चीज़ें आपको बता रहा हूँ जो आपको आसान भी लगेंगी और आपकी जीर्ण खांसी में फ़ायदा भी महसूस कराएंगी। पहला बताऊँ आपको, एक जो त्रिफला में उपयोग होता है बहेड़ा, हरड़ बहेड़ा आंवला जो कहते हैं जिसको, वो त्रिफला होता है। उसमें एक द्रव्य होता है बहेड़ा। बहेड़े की छाल का चूर्ण ले लें आप 2 ग्राम, और 3-4 काली मिर्च उसमें मिला लें, और सौंठ का चूर्ण 2 ग्राम मिला लें। ये एक मात्रा है। इनको आप कूट पीस करके चूर्ण बना लें, और उसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर दिन में 3 बार आप शहद से चाटें तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा इसमें। दूसरा नुस्खा मैं बताऊं आपको, एक जड़ी बूटी आती है जो खेतों में, पहाड़ों के सहारे, रास्तों के सहारे बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाती है, अड़ूसा, जिसको देसी भाषा में पिया बांसा बोलते हैं और आयुर्वेद की भाषा में अड़ूसा और वासा बोलते हैं। वासा के पत्तों का रस ले लें 2 चम्मच। अगर पत्ते आपको कहीं इसका पौधा ना मिले तो बाज़ार में इसके पत्ते और फूलों का मिश्रण आता है जो सूखा हुआ बाज़ार में उपलब्ध होता है। आप वही ले लें और उसका 2 चम्मच के लगभग उसमें से ले लें सूखे पत्तों का और फूलों का चूर्ण, और 2 ग्राम आप मुलेठी ले लें। एक जो मेवा आती है अंजीर, उसका 1 नग ले लें। इन सब को कूट पीस करके चटनी जैसा बना लें, और अगर सूखे हुए हैं तो इसका चूर्ण बना लें। उसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाएं, और मिश्री मिला करके आप इसको शहद के साथ भी ले सकते हैं और सीधा भी ले सकते हैं। थोड़ा सा ऊपर से गुनगुना पानी पिएं, इससे भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। और तीसरा नुस्खा है, उसी बासा का आप रस ले लें 2 चम्मच। अगर सूखा मिलता है तो उसको चूर्ण कर लें, और उसमें 1 चम्मच अदरक का रस मिला लें, और 2 ग्राम आप मुलेठी ले लें। 3-4 काली मिर्च ले लें, और 2 नग छोटी पीपल का ले लें, जो पसारी के यहाँ उपलब्ध होती है, छोटी पीपल 2 नग ले लें उसका। और इन सब को मिला करके कूट पीस करके एक खुराक बनाएं, और ऐसी 3 मात्रा आप दिन भर में लें। ये 1 मात्रा थी, ऐसी ऐसी 2 मात्रा और बनाएं, और उनको सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार गर्म पानी या शहद के साथ ले करके आप आराम पाएं। ये ज़रूर है कि इस दौरान आपको दही, छाछ, खट्टी चीज़ें, ठंडी चीज़ें, बासी चीज़ें आपको रोकनी पड़ेंगी।
परहेज़ बहुत बढ़िया चीज़ होती है। परहेज़ अगर आप करेंगे तो आपको निश्चित रूप से आराम मिलेगा। ये उपचार की बात हुई। आगे आपको किसी भी तरह की सलाह या परामर्श की आवश्यकता हो तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूँ। मेरा ईमेल नीचे लिखा हुआ है, आप इसको उपयोग में ले करके और मुझे अपनी रोग की स्थिति, उम्र, आपका जेंडर, स्त्री या पुरुष, और रोग का जो क्या उपचार आप इस समय चल रहा है या आगे कोई उपचार अभी उपचार हुआ है आपका या अभी चल रहा है, या कोई जांच रिपोर्ट वगैरह आपकी हों तो आप उसको भेजें मेरे लिए। मैं प्रयास करूंगा कि आपकी समस्या का समाधान कर सकूं। आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।